अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब यार। नया व्लॉग आ गया है और अभी हम आए हैं बकरा ईद की वीडियो शूट करने के लिए। और हमारी जो हमने टिकटॉक की वीडियो बनाई थी लोगों को बहुत पसंद आई है, ख़ासकर भट्टी को। तो भट्टी ने बहुत तारीफ़ करी है यार, थैंक यू सो मच। और हमें ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहो। और अभी बकरा ईद की वीडियो बनाने आए तो बहुत से भाई बोल लेते कि यार बकरा ईद पर बनाओ, बकरा ईद पर बनाओ। तो अभी हम बकरा ईद पर बनाने आए हैं और अभी शूट करेंगे वीडियो, थोड़ा सा व्लॉग बना लें। और सबसे पहले हमारा व्लॉग आता है, उसके बाद हमारी वीडियो आती है। और कुछ बोलना चाहोगे आप हमारे व्लॉग में? बोलो। तो क्या बोला है? तो भाई पहले व्लॉग आएगा, उसके 2-3 दिन बाद इंशाल्लाह हमारी वीडियो आ जाएगी। तो जिस तरीके से इसको प्यार दिया उस तरीके से उस वीडियो को भी प्यार देना आप। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ ज़रूर सब्सक्राइब करें एच व्लॉग को, उसको भी इतना ही प्यार दें जितना हैदराबाद फिल्म्स को दे रहे हैं। और अभी हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, करते हैं स्टार्ट। हाँ वहाँ लाइटें वाइटें चालू हैं, तो लाइटें चालू हैं सामने से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइस हम ये वीडियो बनाने आए थे अपनी यूट्यूब की बकरा ईद की। देखें बच्चे कछुए पकड़ ले मछली के लिए। देखें कितने निकले केचुए? कितने निकले आपके? दिखाओ निकाल, शॉपर निकाल के दिखाओ, जल्दी दिखाओ, दिखाना शॉपर दिखाना। जावेद मियां के साथ। हाँ ये एक बीच में है ना, ये ना जी जी वाह ये साइड में ये निकाल लिया। ये होते हैं केचुए। उबैद भाई केचुआ ये होते हैं? हाँ यार बहुत बड़ा है, मेरे को तो डर लग रहा है। मैं बोल रहा तुम भी ये कारोबार स्टार्ट कर दो। नहीं हम यूट्यूब पे नहीं है। तो भाई अभी हम थक चुके हैं तो हमने सोचा यार बैठ के पानी वानी पी लें। तो भाई अम्माद भाई जल्दी से बैग खोल लें, जल्दी से पानी वानी निकाल लें। ये रहा यार, आगे होता है जल्दी जल्दी भाई, बहुत प्यास लग रही है। क्यों है अनस भाई? सही भाई। तो हम वीडियो से पहले यार थोड़ा अपना पेट पूजा करते हैं, पानी वानी पीते हैं। पानी से पेट पूजा होती है हमारी। निकालो निकाल, क्योंकि अभी तक यूट्यूब की तनख्वाह मिली नहीं है जो हम उससे कुछ खरीदें खाने के लिए। अभी हम पानी से गुजारा कर रहे हैं। ऊपर रख के बोलो ना, कैमरा अपनी तरफ करिए, अपनी तरफ करो कैमरा पे। तो भाई जैसे कि अम्माद भाई ने पानी निकाल लिया, अब जल्दी से भर दो ताकि हम पिए। डबल गिलास में पानी भर रहे हैं, ये देखो। तो सिंगल कर लाओ भाई, सिंगल कर दे भाई, सिंगल कर दे। तो भाई अभी हम उस लोकेशन पे जाएंगे, थोड़ा माँ देखें। वो देखो गाय नज़र आ रही होगी, ये वाली। हाँ ये बिल्कुल सामने ये गाय ही दिखी है अभी यहाँ पे। इसके साथ हम क्या पता शूट भी करें, सही है। और आगे और गाय हैं, तो हमारी कोशिश होगी यार अच्छी से अच्छी वीडियोस दें आपको। यार ये पानी में थोड़ा कचरा दिख, पानी आ चुका है यार ये आ रहा है। वाह ठंडा है। आओ गरम है। अबे भाई जल्दी पियो यार, बनाने निकलना। आ रहा है ये व्लॉग में। गाइस हमने थोड़ी सी वीडियो शूट कर ली है, अब हम जा रहे हैं मंडी की तरफ। जैसे कि देख सकते हैं अम्माद भाई गाड़ी स्टार्ट करेंगे। मैं नहीं आ रहा, ऊपर करो। हाँ अब आया अम्माद भाई थोड़ा पास ले गया। मैं भी लड़का व्लॉग सही नहीं बना रहा। हाँ तो भाई हमने आधी वीडियो शूट कर ली है, सही है। थोड़ी बहुत हो गई है, आधी से भी ज़्यादा। तो थोड़ा अभी हम सोच रहे हैं यार, अभी हम वहाँ पे गए थे। तो तू जाती एक आदमी की आवाज़ आई, भाई हाँ क्या हुआ, नहीं बनाने देंगे तुम्हें, जाओ यहाँ से, ये वो। फिर अनस भाई ने उनसे बोला यार थोड़ी सी वीडियो है, ये वो। तो बोल रहे हमारे जानवर खाना खा रहे हैं यार, ऐसा नहीं हो सकता, ये वो। फिर हम यहाँ पे आए, लेकिन यहाँ पे थोड़े हल्के जानवर हैं, इस वजह से हम सोच रहे हैं कि बनाए नहीं बनाए। चलो फिर यहीं बनाना पड़ेगी, यहीं बनाएंगे हम वीडियो। अब हमने सोच लिया, 2-3 बंदे और आ रहे हैं हमारे, ये देखते हैं। और ये खाना नहीं खा रहे, ये जानवर खाना नहीं खा रहे, तो इसलिए हम यहीं पे बनाएंगे। हाँ शुएब भाई, कि इससे भी करके वीडियो बनाना है और एक ही दिन में वीडियो कंप्लीट करनी है। और ज़्यादा मतलब यार बुला रहा है नहीं बुला रहा, मैं तो यार छोड़। अबे जा रहे हैं ना लेने। अबे भाई गाड़ी में तेल नहीं है। दे दो यार मेरी गाड़ी तू ले जा, बड़े मत। मैं बोल ले यार, आज में डीलर लिया अपन ही बना दे। हाँ जा यार ले जा, दे दे। कभी तेल बारी होगी भाई। हाँ आ रहा है यार, बस निकल गया यार मेरे को भी देर हो रही है। अरे भाई